हंडिया तहसील क्षेत्र में बढ़ते कोरोना के मरीजों की संख्या को देखते हुए प्रशासन अब हाई अलर्ट पर आ गया है। हंडिया तहसीलदार डॉक्टर अर्चना शर्मा व टीआईएससी सरियाम अपने अमले के साथ 1 दर्जन से अधिक गांवों में जाकर ग्रामीणों को कोरोना की महामारी के संबंध में समझाइश दी और जानकारी भी दी। वह मास्क अनिवार्य रूप से लगाने व सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखने और सर्दी जुकाम बुखार आने पर उसे छुपाने की नहीं बल्कि उसे जाँच के लिए अस्पताल भिजवाने की समझाइश भी दी गई। इस संबंध में राजस्व निरीक्षक संतोष पथरिया ने चैनल से चर्चा में बताया है कि 5 तलाई गांव में ग्रामीणों ने तहसीलदार से संपूर्ण गांव को सील किए जाने की मांग की है। उन्होंने तहसीलदार शर्मा से आदिवासी वार्ड में बढ़ती कोरोना मरीजों की संख्या को देखते हुए गांव में ब्लीचिंग पाउडर का छिड़काव किए जाने की मांग की है। वॉइस ऑफ राइट्स के लिए हंडिया से बलबीर सिंह खत्री की रिपोर्ट।